अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल? खैरियत से? शुक्र अल्लाह। कहते हैं जी नून लीग के दौर में कर्जे बढ़ते थे हमारे, असं घर बैठे, सानू टीवी से दिखाया जाता था जी घर बैठे कर्जे वधी जा रहे सारे कर्जे के तरीके इंसाफ के दौर जी वधी जा रहे थे। कर्जे उदो नहीं बदे, कदे कर्जे हुण बदे नहीं, कर्जे उदो है तो साढ़े ना साढ़े से उदो नहीं कर्जे है सी, नॉर्मल सी। अच्छा, ज्यादा हो गए? हाँ ज्यादा तो हो गए, क्योंकि महंगाई ज्यादा करने तो बाद भी कर्जे ज्यादा ही नहीं, ज्यादा महंगाई नहीं की थी, तो कर्जे का कम हो बिल्कुल लै जाते ले जाने हाँ। फिर भी है, बाकी जिनी महंगाई हो गई उन्हें कर्जे लतने चाहिए, कर्जे फिर नहीं लते, कर्जे उत्थे दे उत्थे ही नहीं। चाचा जी रौला है ना कि सारी दुनिया के कोरोना तो बाद महंगाई तो पूरी दुनिया चो गई, पूरी दुनिया तो हुई है, बाकी साढ़े पाकिस्तान के ज्यादा हुई, हर चीज़ महंगी हो गई, डबल हो गई। यकीन मनो पूरी दुनिया चो, पूरी दुनिया का फिर उस हिसाब ना, उस हिसाब किस तरह के गरीब ने ना, अमीर ने तो कुछ नहीं गा गर्मी गरीबी नाल, इस तरह के गरीबा ने जिन्हें 500-600 रुपया दिहाड़ी है, नहीं हूँ दिहाड़ी तो कम अज़ कम 1000 रुपया होगी ना, दिहाड़ी 1000 रुपया होए, कोई यहोजे मजदूर ने जो 500-600 रुपये नहीं कमा सकते, रिक्शा ड्राइवर ने, चिंगजी वाले ने, होर रेहड़ियाँ वाले ने जो सब्जी के सब्जी वगैरह बेचते रेहड़ियों के उत्ते थोड़ी जी रख के, दुकाना ने सेल ज़्यादा कर रहे हैं, रेहड़ियों ने सेल घट कर रहे, उन्हों का खर्चा की होएगा, उन्हों का की बनेगा? अच्छा ये एक मोटा जहा सवाल मेरे बार बार देने चाहता है, शायद तुहाडे भी आंदा होएगा, असीं पीपल्स पार्टी नूं वोट दे के वेख लिया, जरदारी साहब दा सदर बने जदों, गिलानी साहब, राजा परवेज अशरफ साहब, नून लीग नूं भी मौका दे के वेख लिया, हुण तरीके साहब नूं मौका दे के वेख, ओह किधर जाईए? मौका दिता ना असीं, इह कहा सी कि जिहड़ा तरीके साहब आएगा ओह अच्छा काम करेगा, हाँ सानूं ही पता कि इह सियासत तों हट गएगा, इह की है सियासत कोलों हट गएगा थोड़ा, कि सियासत दी समझ नहीं आई, इहनूं समझ नहीं आई, नहीं आई, ਉਹ ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਸੀ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ, ਸ਼ਬਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਜਾਂ ਮੁਸ਼ਰਫ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਚਲਾਇਆ ਸੀ, ਇਹਨੇ ਚਲਾਇਆ ਨਹੀਂ, ਇਹਨੇ ਬੌਂਡ ਕੀਤਾ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਦੇ ਬੈਠੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੌਕਾ ਕਿਹਨੂੰ ਦਈਏ, ਕਿਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਮੌਕਾ? ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੁਕਮਰਾਨ ਵੈਸੇ ਹੀ ਆਵਾਮ ਉਹ ਜਿਹਦੇ ਹੁਕਮਰਾਨ, ਹੁਕਮਰਾਨ ਇਹੋ ਹਿਸਾਬ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਗਏ, ਗੱਲ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਹੈ, ਆਵਾਮ ਕਿਹੜੀ ਬਾਹਰ ਆਈ, ਉਹਨੇ ਪਹਿਲੇ 5 ਵਧਾਏ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਬਾਹਰ, ਉਹਨੇ ਅਗਲੇ ਦਿਨ 10 ਵਧਾ ਕੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਬਾਹਰ, ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਉਹਨੇ 50 ਵਧਾ ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਬਾਹਰ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਿਹਨੇ ਆਉਣਾ ਬਾਹਰ? ਫਿਰ ਸਕੂਨ ਨਾਲ ਦੇਖੀ ਜਾਈਏ, ਹਾਂ ਅਤੇ ਫਿਰ ਤਾਂ ਉਹ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਰਾਈਟ ਦੇ ਗਏ ਨੇ, ਕਿ ਆਵਾਮ ਅਜੇ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਸਕਦੀ, ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਆਵਾਮ ਕੋਲ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਆਵਾਮ ਕੋਲ ਹੈ, ਹੈ ਆਵਾਮ ਕੋਲ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਐਵੇਂ ਰੌਲਾ ਮਹਿੰਗਾਈ ਦਾ? ਮਹਿੰਗਾਈ ਦਾ ਰੌਲਾ ਮੈਂ ਉਹ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਕਿ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ, ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਆਵਾਮ ਕੋਲ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਗਾ ਉਹ ਤਾਂ ਵਿਚਾਰੇ ਭੁੱਖੇ ਮਰਦੇ, ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਰੌਲਾ ਪਾਉਣ ਨੂੰ ਉਹ ਤਾਂ ਬਾਹਰ ਆ ਸਕਦੇ ਸੀ, ਉਹ ਵੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਉਣਗੇ, ਉਹ ਰੋਟੀ ਮਗਰ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਰੋਟੀ ਮਗਰ ਲਾਇਆ, ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਸਾਰੀ ਦਿਹਾੜੀ ਜਲਸੇ ਜਲੂਸਾਂ ਦੇ ਮਗਰ ਰਵੋਗੇ ਜਾਂ ਹੰਗਾਮਿਆਂ ਮਗਰ ਰਵੋਗੇ, ਤਾਂ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਖਾਓਗੇ? ਠੀਕ ਗੱਲ, ਬੀਵੀ ਬੱਚੇ ਮੰਗਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਖੁਦਕੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਗੱਲ, ਬੰਦਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰਦਾ, ਬੁੱਢੀ ਨੂੰ ਮਾਰਦਾ, ਕੀ ਕਰੀਏ, ਬੁੱਢੀ ਫਿਰ ਗਲਤ ਕੰਮ ਕਰਦੀ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਰਹਿਮ ਕਰੇ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ, ਹਾਂਜੀ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਆਪਕੋ ਦਲੀਲ ਸੇ ਬਾਤ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਏ, ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਕੈਸੇ ਹੈਂ? ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਹੱਸੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਕੀ ਹੋਇਆ? ਸ਼ੁਕਰ ਅੱਲਾ, ਹੱਸੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਕੀ ਹੋਇਆ? ਇਹ ਸੁਣਾ ਗੱਤ, ਨੂਨ ਲੀਗ ਤਰੀਕੇ ਇਨਸਾਫ ਪੀਪਲਸ ਪਾਰਟੀ ਈਵਨ ਕੀਪੀ ਜਮਾਤ ਇਸਲਾਮੀ ਜਦੋਂ ਸਾਰੇ ਮੌਲਵੀਆਂ ਨੇ ਰਲ ਕੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਬਣਾਈ ਸੀ, ਉਲਮਾ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਰਲ ਕੇ ਬਣਾਈ ਸੀ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਦੇ ਬੈਠੇ, ਮੁਲਕ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬਦਲ? ਕਿਉਂ ਸਭ ਚੋਰ? ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਚੋਰ ਹਾਂ, ਸਭ ਚੋਰ, ਤੁਸੀਂ ਚੋਰ ਹੋ? ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਇਹ ਹਕੂਮਤ ਵਾਲੇ ਸਭ ਚੋਰ ਦੇ, ਕਿਉਂ ਇਹ ਆਵਾਮ ਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੋਚਦਾ, ਨਾ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸੋਚਣਾ, ਤੇ ਕਿਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਈਏ ਫਿਰ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਬਣਾ ਦਈਏ, ਮੈਂ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ, ਅਸੀਂ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਉਹ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਚੋਰ ਹੁੰਦਾ, ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਚੋਰ ਹੈ। ਕੌਣ? ਇਹ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ। ਅੱਲਾ ਦਾ ਨਾਂ ਲਓ, ਕੋਈ ਸਾਬਤ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਉਹਦੇ 'ਤੇ? ਜਦੋਂ ਸਾਬਤ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ? ਸਾਬਤ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਚੋਰ ਸੀ, ਸਾਬਤ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਚੋਰ, ਹਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾ ਚੋਰ, ਸਾਬਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਜਦੋਂ ਸਾਬਤ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ? ਹਾਂ ਗੌਰਮੈਂਟ ਸਾਰੇ ਐਸੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਬਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਤੇ ਮੁਲਕੀ ਨਿਜ਼ਾਮ ਫਿਰ ਇੰਝ ਚੱਲੇਗਾ? ਹਾਂਜੀ ਚੱਲੇਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਆ ਜਾਏ ਹਾਂਜੀ ਚੱਲੇਗਾ, ਇਮਾਨਦਾਰ ਵੀ ਆ ਜਾਵੇ ਹਾਂਜੀ ਚੱਲਣਾ। ਅੱਛਾ ਇਮਾਨਦਾਰ ਵੀ ਆ ਜਾਵੇ ਫਿਰ ਕਿਉਂ ਐਂ ਚੱਲੇਗਾ? ਹਾਂਜੀ ਚੱਲਣਾ ਫਿਰ ਕਿਉਂ ਐਂ ਚੱਲੇਗਾ? ਜੇ ਜੀ ਸਾਡੀ ਆਵਾਮ ਉਸ ਜਿਹਾ ਹੁਕਮਰਾਨ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਹਾਂਜੀ ਮੋਟੀ ਗੱਲ ਮੁੱਕਦੀ ਇੱਥੇ, ਮੁਕਾਨੇ ਮੁੱਕਦੀ ਹੈ, ਮੁੱਕਦੀ ਇੱਥੇ ਮੁਕਾਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਚੋਰ ਹੋ? ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਚੋਰ, ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਮੇਰੇ ਹੁਕਮਰਾਨ ਵੀ ਤਾਂ ਹੈ ਨਾ, ਹੁਕਮਰਾਨ ਸਾਡੇ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਖਾਣੇ ਪਏ ਖਾਣੇ, ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਰੇ ਇੱਕੋ ਜਿਹਾ ਕਰਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਆ ਜਾਵੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰ, ਭਾਈ ਜਾਨ ਉਹ ਅਰਜ਼ ਕਰਨਾ ਫਿਰ ਸਾਰੇ ਚੋਰ ਤੇ ਨਾ ਹੋਏ, ਫਿਰ ਸਾਰੇ ਚੋਰ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ, ਇਹ ਚੋਰ ਜਬ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਡਿਲੀਵਰ ਨਹੀਂ ਕਰਤੀ ਤੋ ਆਵਾਮ ਸੜਕੋ ਪੇ ਹੋਤੇ ਹੈ। ਭਾਈ ਜਾਨ ਸਲਾਮੁਅਲੈਕੁਮ। ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ। ਕੈਸੇ ਮਿਜ਼ਾਜ ਹੈ? ਅੱਲਾਹ ਕਾ ਫਜ਼ਲ ਹੈ। ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਭਾਈ ਰੀ ਤੇ ਬੜੇ ਤੰਗ ਨੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਤੋਂ, ਸਾਰੇ ਤੰਗ। ਅੱਛਾ ਜਬ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕੁਝ ਕਰੇਗੀ ਨਹੀਂ ਤੋ ਸਾਰੇ ਤੰਗ। ਯਾਰ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਕਾ ਨਾ ਮੈਂ ਇਸਮੇ ਆਜ ਬਾਰ ਬਾਰ ਕਹਿ ਰਹਾ ਹੂੰ ਕਿ ਕਰੋਨਾ ਕਾ ਐਜ ਥੇ, ਕਰੋਨਾ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਕੀ ਮੱਤ ਵਿੱਚ
पूरी दुनिया की इकॉनमी तबाह हो गई। बात ये है कि गरीब आदमी किधर जाए, वो क्या करे, महंगाई में पिस गया वहाँ। मैं वही अर्ज कर रहा हूँ ना, उसमें कोरोना का बहुत बड़ा हाथ है। दो साल तो आपको कोरोना ने यू जेपरडाइज पूरी दुनिया को करके रख दिया था ना। बात ये है कि महंगाई जिस हिसाब से बढ़ रही है, उस हिसाब से लोगों की इनकम नहीं बढ़ रही, लोग क्या करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म साहब का 2 लाख में गुजारा नहीं होता तो आम आदमी का 20,000 में कैसे गुजारा होगा। खान साहब ये भी तो कहते हैं कि पहले दिहाड़ी 500 थी, 1,000 रुपया दिहाड़ी है मजदूर की। सर तो महंगाई देखिए, 1,000 रुपया कमा के एक बंदे का 15,000 रुपया खर्चा है, किराया घर का, बिजली का बिल उसको 10,000 आ जाना है, तो वो 1,000 रुपये दिहाड़ी में क्या करेगा, बच्चे दरबार छोड़ाएगा या वो खान साहब ने बनाए वो बना गए वहाँ चला जाएगा। बच्चों ने खाना तो मांगना ना, पढ़ाई तो करानी है। तरीके साहब ये माल ही, इससे पहले नून लीग भी आजमा ली। सर मैं खुद पीपल्स पार्टी भी वोटर हूँ खान साहब का, अल्लाह मुझे माफ कर दे, अल्लाह मुझे मेरा ये गुनाह इसकी मुझे माफी दे दे। बाकी खुद वोटर जी, मैंने खुद वोट दिया, वोट देके पछता रहे हैं सर। खान साहब तो कहते हैं कि अगले 5 साल भी मौका दे हालात में पाकिस्तान, मौका किसने देना है, नहीं नहीं लगेगा। पाकिस्तानी अवाम ने कभी किसी को माफी दी है, गवर्नमेंट दोबारा आई है, नहीं मौका मिलेगा सर। 76 वार नहीं आने खान साहब को, अल्लाह मानते जब्त हो जाएंगी। ये जो 5 हलकों से जीत के आए थे ना अकेले खान साहब, मियां वाली गली सीट पे चालन थे, बड़ी गल है। हाँ जी, सिर्फ महंगाई वजह, सर महंगाई ने कीमा कर दिया आवाम का। वालेकुम, कैसे मिजाज है, खैरियत है? ठीक है, शुक्र है अल्लाह का। पीपल्स पार्टी को आजमा लिया हमने, पीपल्स पार्टी को आजमा लिया, सबको भी आजमा लिया, उसको भी आजमा लिया, नून लीग को भी, इसको भी आजमा लिया, क्या बनता है क्या नहीं बनता। तब्दीली आ गई फिर? हाँ जी, तब्दीली आ गई है, देख लो आई। हाँ, खुश है तब्दीली से? तो ऐसी तब्दीली आई कि सारे रो रहे हैं, सब रो रहे हैं, कोई जिंदा बंदा नहीं रो रहा है, सब महंगाई से रो रहे हैं। लेकिन कोरोना भी तो इन बेचारों की गवर्नमेंट में आया, कोरोना भी नहीं है इतना, सारे किसी ने मास्क लगाया, मैंने आपके सिर्फ आपने लगाया, और किसने लगाया देखो। अब इस पे भी गवर्नमेंट सख्ती करती थी तो आप लोग नहीं, सख्ती कोई गवर्नमेंट नहीं कर सकती है। हाँ ये बात बिल्कुल ठीक है। के दौर में ना, यस यकीन करें, हर हफ्ते बाद डेंगू हर मोहल्ले में, घरों में, पार्कों में, हमारे उधर भी सोसाइटी में काफी बिल्कुल होता था। मोहल्ले में कल लगाता था बंदा रेडी वाला, बेचारा जवान था, अभी आपकी एज होगी, डेंगू हुआ तो फोत हो। अल्लाह पाक अच्छी जगह दे, अल्लाह पाक अच्छी। कहने का ये मकसद है, डेंगू स्प्रे वाले आए नहीं रहे, स्प्रे वाले आए नहीं आ रहे। मैं भी इस पे मुत्तफिक हूं, मैं बिल्कुल मुत्तफिक हूं। नहीं आ रही तो पहले बाजार में भी अक्सर आए होते थे, हफ्ते में रोज ही 2 रुपए मशीन वाले के पड़े होते हैं, चेक करते हैं, ये लावा निकला है, बस के बाद गए, वो स्टिकर लगा, स्प्रे वाला कोई बंदा नहीं, कोई चक्कर नहीं। आपको कह देते हैं स्प्रे वाले आएंगे, इसके बाद आते नहीं है। ये मुतालबा हुकूमत से के कहते हैं वोट हमें दो, वोट हमें दो, काम की बारी आते नहीं। स्प्रे वाले बाकी कोई नहीं आई, मैं तो मुत्तफिक हूं। टीमें उन्होंने बनाई हुई है, पता नहीं वो क्या कर रही है, वो लावा कागजों में है ना, वो कागजों में है ना, टीमें वो है ही, टीम के दौर में ये बिल्कुल बिल्कुल उसमें आते थे, बिल्कुल आते थे उसमें। नाज़रीन इस पर मैं ना अगले दिन भी, बल्कि मेरी टीम हमें कह रही थी कि इस पर प्रॉपर एक डिज़ाइन करके शो करें हम इसके ऊपर। कोविड के ऊपर तो बहुत सारा काम हमने कर लिया, लेकिन डेंगू के ऊपर अभी तक मुझे यकीन माने आसान खबर सब अक्सर ट्वीट भी कर रहे होते हैं, टेलीविजन भी कह रहे थे, हम स्प्रे कर रहे हैं, हमारी टीमें काम कर रही हैं, फील्ड में कोई बंदा कहीं पर नज़र नहीं आया। कहना पड़ेगा मुझे, शहबाज शरीफ के टेन्योर में आए दिन शोर मचा होता था, मार्च हो रहे होते थे हर गली में, हर मोहल्ले में, हर सोसाइटी में टीमें घुसी होती थी, स्प्रे हो रहे होते थे, एंड वी विटनेस दैट, खुद विटनेस किया है, कवर किया है, रिपोर्ट किया है वो। इस गवर्नमेंट में मैंने अभी तक कोई ऐसी ड्राइव की ऐसी कैंपेन नहीं देखी। हाँ, सिर्फ यही है कि गवर्नमेंट भी कहती है दुआ करो कि सर्दी वजह से मच्छर आपे मर जाए।